दोस्तों कैसे हो आप सभी। मैं आकाश कुमार। दोस्तों जैसे कि आपको पता है दोस्तों कि लॉकडाउन की वजह से कोई भी अपने घरों से दोस्तों बाहर नहीं निकल रहा है दोस्तों। तो 2 महीने से दोस्तों गाड़ियां भी घर पर खड़ी हुई हैं दोस्तों। तो मैंने सोचा कि चलो गाड़ियों को साफ़ वगैरह कर लेते हैं दोस्तों। तो मैंने अपनी बुलेट को दोस्तों आज निकाला और मैंने उसे साफ़ किया। काफ़ी गंदी हो रही दोस्तों। साफ़ किया तो मैंने वो स्टार्ट करी दोस्तों, लेकिन वो गाड़ी दोस्तों स्टार्ट नहीं हुई दोस्तों। पता नहीं इसमें से क्या प्रॉब्लम आ गई दोस्तों कि वो गाड़ी क्यों स्टार्ट नहीं हो रही दोस्तों। अब देखते हैं दोस्तों उस गाड़ी में से क्या प्रॉब्लम है। भाई दोस्तों लेट्स गो, दिखाते हैं मैं आपको। दोस्तों आप देख पा रहे हैं खड़ी हुई दोस्तों गाड़ी हमारी यहाँ। भाई दोस्तों अब मैं आपको दिखाता हूँ इसमें से क्या प्रॉब्लम आ गई है। मुझे भी नहीं पता, वो चेक करके पता चला दोस्तों से क्या प्रॉब्लम है इस गाड़ी में। दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं काफ़ी दिनों से दोस्तों गाड़ी खड़ी हुई है। अब मैं इसमें दोस्तों की लगाता हूँ, जैसे कि आप देख रहे हैं। जैसे कि आप देख ली दोस्तों, मैं इसमें की लगाता हूँ। जो इग्निशन मैंने किया ऑन दोस्तों, इसमें कोई भी मूवमेंट नहीं है दोस्तों। जैसे कि आप देख रहे हैं, देखो दोस्तों मैं हॉर्न बजाता हूँ ना, हॉर्न दोस्तों, इंडिकेटर कुछ भी नहीं दोस्तों। लाइट दिखाया दोस्तों, मैं लाइट भी इसकी कुछ भी नहीं जल रही दोस्तों। अब सेल्फ दोस्तों, सेल्फ लेता हूँ इसका। तो दोस्तों आपको कोई भी ऐसी आवाज़ भी नहीं आ रही होगी सेल्फ की। अगर दोस्तों बैटरी डाउन होगी दोस्तों किक से इसको गाड़ी को स्टार्ट करने की कोशिश करते हैं दोस्तों। जैसे कि आप देख रहे हैं दोस्तों, किक से इस गाड़ी को दोस्तों स्टार्ट करते हैं। नहीं हो रही दोस्तों स्टार्ट। अब देखते हैं दोस्तों इस गाड़ी में क्या दिक्कत है। आइए, जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं, इसके अंदर इसकी जो बैटरी होती है कवर के अंदर, इसको खोलते हैं दोस्तों, इस कवर को। दोस्तों आप देख पा रहे हैं दोस्तों ये बैटरी के दोस्तों होते हैं फ्यूज़। जैसा कि आप देख पा रहे हैं दोस्तों, ये फ्यूज़ होते हैं। ये एक फ्यूज़ दोस्तों एक्स्ट्रा होता है। जैसे कि आपके साथ कभी भी ऐसी कोई प्रॉब्लम आए, अगर आपका ये फ्यूज़ ख़राब हो जाए दोस्तों, तो आप इस फ्यूज़ को निकाल के ये वाला फ्यूज़ दोस्तों लगा सकते हैं दोस्तों। देखते हैं उसके फ्यूज़ को निकाल के। जैसे दोस्तों आप देख पा रहे हैं, ये है इसका फ्यूज़ दोस्तों। फ्यूज़ तो दोस्तों इसका ठीक है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये फ्यूज़ का ठीक है दोस्तों। और इसको दोस्तों वापस लगाते हैं अंदर। दोस्तों अब हम लेते हैं एक वायर का टुकड़ा, देखते हैं इसकी बैटरी चालू है या नहीं है। दोस्तों हमने ले लिया है कि ये वायर का टुकड़ा। अब इसको देखते हैं दोस्तों बैटरी पर टच करके कि दोस्तों बैटरी में पावर है या नहीं है दोस्तों। एक तार हमने बैटरी पर लगाया, अब दूसरा दोस्तों इस पर लगाते हैं। तो दोस्तों बैटरी दोस्तों चालू है दोस्तों। अब ऐसे इसमें क्या प्रॉब्लम आ गई है, जो गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। फ्यूज़ भी ठीक है, अब कहाँ होती है दिक्कत, देखते हैं दोस्तों। फ्यूज़ की वजह से भी गाड़ी बंद हो जाती है, लेकिन फ्यूज़ इसका ठीक है। अब देखते हैं इसकी प्रॉब्लम कहाँ हुई दोस्तों। आइए चाबी दोस्तों ले लेते हैं इसकी, देखते हैं दोस्तों दोबारा लगा के, शायद इग्निशन आ गया हो दोस्तों। नहीं आया दोस्तों, जैसे कि आप देख रहे हैं हॉर्न मेरा दोस्तों। अब देखते हैं दोस्तों ऐसी क्या दिक्कत है दोस्तों इसमें। जैसे दोस्तों आप ये देख पा रहे हैं, ये इग्निशन का दोस्तों सॉकेट है। खींच के निकाल दो दोस्तों। जैसे दोस्तों आप देख पा रहे हैं, तो दोस्तों ऐसे कि आपने देख रहे दोस्तों, इस सॉकेट में जैसे कि आपको दिख रहा है ये तार, ये वायर इस सॉकेट में से दोस्तों जल गया है, इसीलिए गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये डस्ट इसके अंदर पानी चला गया दोस्तों, उसकी वजह से सॉकेट पूरा गल चुका है दोस्तों। इसका बाकी का सॉकेट
इसके अंदर है दोस्तों, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। ये वायर दोस्तों उसका जल गया दोस्तों। अब हमको क्या करना है दोस्तों, इस वायर को कट करके सॉकेट के अंदर फिट करना है, क्योंकि सॉकेट दोस्तों इसका गल गया है। अब देखते हैं दोस्तों ये सॉकेट फिट हो पाता है कि नहीं हो पाता दोस्तों, तो इसको कर लेते हैं फिर दोस्तों। आप देख पा रहे हैं मैंने इसमें एक वायर एक्स्ट्रा लगा लिया है, जैसे कि आप देख रहे हैं ये जॉइंट पे एक्स्ट्रा लगा लिया है। अब इसका दोस्तों आप देख रहे होंगे ये दूसरा वाला सॉकेट दोस्तों इसका गल गया है। तो दोस्तों वो ख़राब ही सॉकेट दोस्तों मैंने गला हुआ सॉकेट दोस्तों मैंने वो इसमें ऐसे तार को से मैंने इसमें फिट कर लिया दोस्तों। अब ये जो क्या गला हुआ है इसको मुझे इसके अंदर फिट करना है दोस्तों, और जो बाकी उसके अंदर देखते हैं दोस्तों। इसको फिट कर दोस्तों, गाड़ी स्टार्ट होती नहीं होती है। तो आइए दोस्तों अभी इसको फिट कर लेते हैं दोस्तों। दोस्तों आप देख पा रहे हैं दोस्तों, मैंने इसमें तार जॉइंट कर दिया दोस्तों। एक तार दोस्तों इसके अंदर से मैंने इसके अंदर डाला, और इस वाले तार पे दोस्तों ये मैं आपको दिखा रहा हूँ जी, मैंने टच कर दिया दोस्तों। और ये दूसरा वाला इसका वो मैंने इसमें टच कर दिया दोस्तों। और दोस्तों इसका हो चुका है दोस्तों स्विच ख़राब। स्विच तो इस समय मिलेगा नहीं, क्योंकि स्विच के लिए पूरा दोस्तों लॉक सेट होता है चेंज दोस्तों। और दोस्तों अब देखते हैं दोस्तों इसको जॉइंट किया है, अब इसमें दोस्तों करंट आता है कि नहीं आता दोस्तों। तो आइए दोस्तों, जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं, अब देखते हैं दोस्तों आ गया दोस्तों, करंट आ गया दोस्तों। जैसे कि आप देखें दोस्तों, ये न्यूट्रल लाइट दोस्तों दिखाता हूँ मैं आपको, ये दोस्तों चल रही है। और ये एम्पीयर मीटर आप देख पा रहे हैं। अब दोस्तों इसको करते हैं दोस्तों स्टार्ट, देखते हैं बाइक स्टार्ट होती है कि नहीं होती दोस्तों। अब देखते हैं दोस्तों, बाइक स्टार्ट हो चुकी दोस्तों। जैसा कि आप देख रहे हैं इसकी आवाज़ सुन के दोस्तों, इसके हॉर्न सुनाता हूँ दोस्तों। अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा प्लीज़ इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल आकाश राइडर आगरा को। और दोस्तों कभी अगर आपके साथ दोस्तों ऐसा होता है तो प्लीज़ इस वाली ट्रिक को जरूर इस्तेमाल करें दोस्तों। कहीं आप फंसे जाते हैं या मैकेनिक नहीं है, तो आप दोस्तों इस तरह अपनी बाइक को स्टार्ट कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों अब इस पर हम क्या बोलते हैं टैपिंग लगा दें दोस्तों बाइक स्टार्ट दोस्तों। तो प्लीज़ दोस्तों सेफ रहें और अपना ख्याल रखें दोस्तों। धन्यवाद।